The Aaron Special Podcast. हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है एरिक्स बिश्नोई और एरिक्स बिश्नोई पॉडकास्ट में आपका फिर से स्वागत है। आज हमारे साथ जुड़ी हैं ज़ेनिया धालीवाल। ज़ेनिया जी, आप अपने बारे में थोड़ा हमें बताइए। हाय एवरीबॉडी, आई एम ज़ेनिया धालीवाल। आई रन माय ऑन ब्यूटी एंड हेल्थ कंसल्टेंसी इन एपिंग विक्टोरिया। आई एम इन दिस फील्ड फ्रॉम लास्ट फ्यू इयर्स एंड माय मेन स्पेशलिस्ट इज इन स्किन हेल्थ and rest we will discuss while I'm in with Alex. Thank you Alex for inviting me. Our pleasure. No, thank you for taking out time from your busy schedule. I know weekends mein aap kafi busy schedule hota hai aapka. Thank you so much. We promise aapke liye kuch bhi Alex. Okay, for those who don't know me, I know ज़ेनिया and her husband Jagraj personally since last almost 11 years ho gaya abhi mere khayal se. Alex 14 plus a year. नहीं 2008 में, आई थिंक 7 या 8 में मिले थे। 7 एंड 8 में मिले थे। हां 7 एंड 8 मिले थे। हां 13 प्लस स्टिल 13 इयर्स। या प्रोबब्ली। टाइम फ्लाइज रियली। यस आई नो एरिक्स, एरिक्स ब्यूटीफुल फैमिली फ्रॉम सो लॉन्ग एंड एरिक्स आई एम सो हैप्पी फॉर यू। इट्स सो गुड टू सी यू हियर। थैंक यू सो मच। ज़ेनिया जी, आज हम लोग बात करेंगे वुमेन्स हेल्थ वीक को लेके जो अभी चल रहा है विक्टोरिया और मेलबर्न में, खासकर ऑस्ट्रेलिया में भी। एंड इन लास्ट पास्ट फ्यू इयर्स हमें देखा है कि काफी सारे अवेयरनेस प्रोग्राम रन होते हैं वुमेन हेल्थ को लेके। सो माय क्वेश्चन टू यू इज लाइक, व्हाट डज वुमेन हेल्थ रियली मीन इन जनरल? क्योंकि काफी सारे परसेप्शन है, कुछ लोग बोलते हैं मेंटल को लेके है, कुछ लोग बोलते हैं फिजिकल हेल्थ को लेके है। सो Can you please elaborate कि actually है क्या? What do we have to take care of? और ये जो week और awareness का है, why is it there? For me, Alex, women's complete health has 6 aspects. So mental health, emotional, physical, social, financial. So I feel like if these all, I like to call it wheel chart of women's health. So I think I have missed one spiritual. So okay. Mental, emotional, physical, social, financial, spiritual. So these are okay. All very important. Yeah. Okay. अगर ये सारे aspects alignment में होते हैं, so that women feel more stronger, healthier in terms of internal and external. For because women's real beauty and health, because as I mentioned, I run beauty and health consultancy. So for me, the true health and beauty is from internal to external. It's not external to internal. We all need to understand all of this. Can you please elaborate on the part where you said like it's from internal to external, not external to internal? Can you please shed some light on that one? Yeah, sure. So let's talk about one by one. So I think it's easy to understand. Oh, perfect. So yeah. So Alex, I feel like women go through many things as compared to men. So it's not like men doesn't go through, but women personally go through many changes in her life in terms of expectation, in terms of acceptance, in terms of sacrifice, in terms of giving birth to a baby, before baby, while having pregnancy, after the baby. So women's ki life mein zyada challenges aate hain. And I think that is what makes women real women, right? So that is so holistic approach जो women की health की आती है, that is first very important, mental toughness. That's why मैंने कहा है कि mentally बहुत important है कि women को mentally tough होना चाहिए. And how what that means? It is all like how we developed our mental muscles. अगर हमारे mental muscles strong हैं, then we actually stay really strong when we see the disturbed environment. Okay. Right, it is like a stretching the mental muscles and keeping so that we have a more capacity to fit things in our life. So, agar isko hum all elaborate kare, mental toughness kaise aati hai? The main jo mental toughness aati hai, wo aati hai information se. We listen, what we read, what we see in our life, that makes anybody, not even women, men's as well, anybody. Okay. Let's say person. वो हमें स्ट्रॉन्ग बनाता है. अगर हम बहुत डिस्टर्बिंग एनवायरनमेंट में हमेशा डिस्टर्बिंग चीजें देखते हैं, डिस्टर्बिंग चीजें पढ़ते हैं, लाइक फिजिकल वायलेंस एंड अब्यूज, या हां जी हां, अगर हम उसी चीज में ज्यादा देर उसी चीज को ज्यादा
कॉन्टिन्यूसली देखते रहते हैं या देखते पढ़ते रहते हैं या सुनते रहते हैं, जी तो वो हमारी इमोशनल हेल्थ में भी इम्पैक्ट डालता है। ये बात मैं तो काफी 100% एग्री करूंगा, क्योंकि नॉर्मली होता क्या है कि किसी भी हाउस होल्ड में अगर नेगेटिव एस्पेक्ट्स को आप देखे जाते हो, या फिर जैसे कोई टीवी सीरीज है, कोई एनवायरनमेंट है, खासकर मैंने काफी सारे इंडियन हाउस होल्ड में देखा हुआ है कि क्राइम पेट्रोल काफी देखती है लेडीज। अभी मैं आपको इसके एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है? अगर आप बहुत लंबे टाइम से बिग बॉस देख रहे हो, आप सोच रहे हो सो व्हाट, बिग बॉस ही देख रहे हैं, क्या फर्क पड़ता है, इट्स जस्ट अ फन, इट्स एंटरटेनमेंट, दैट इज ग्रेट, दैट इज इंपॉर्टेंट, दैट्स यू नो एवरीबॉडी नीड टू हैव दिस काइंड ऑफ फन। जी बट क्या होता है, एक हमारा कॉन्शियस माइंड होता है, एक सबकॉन्शियस माइंड होता है। जी सो जैसे हम ऐसी चीजों को ज्यादा रेपिटेशन में देखते हैं, तो क्या होता है, हमारे सबकॉन्शियस माइंड की डिसीजन मेकिंग वैसी होती है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, जी हमने सीरीज में बिग बॉस देखा या कोई भी सीरियल देखा, ओके, ओके जिसमें थोड़ा सा डिस्टर्ब या वायलेंस या आवाज ऊंची थी, जी हमारी खुद की नेचर थोड़ी काम है, वी विल सी द चेंजेस इन आवर नेचर, इवन इवन वी डोंट रियलाइज इट, ओके। जैसे कि हस्बैंड घर से आया या घर पे आया, लेट आया, या बच्चे ने कुछ गलती की, कुछ टूट गया, सडनली आवर वॉइस विल गो अप, क्या कर रहे हो बेटा तुम, है ना, तो या अब कहाँ पे थे। सो वी डोंट रियलाइज इट, इट इम्पैक्ट्स ऑन आवर डिसीजन मेकिंग और रिएक्टिंग ऑन द सिचुएशन। जैसे कि आपने देखा होगा कि सेम सिचुएशन पे कई लोग गुस्सा करते हैं बहुत ज्यादा, एंड सेम सिचुएशन पे कई लोग कहते हैं कोई बात नहीं, एवरीथिंग विल बी ओके, यू नो व्हाट, गिव सम टाइम, और कई लोग खुद भी काम रहते हैं और दूसरे बंदे को भी काम करते हैं। सो सिचुएशन सिचुएशन तो सेम ही होती है। सो हाउ वी डील विद सिचुएशन, दैट इज लाइक हाउ इमोशनली वी आर स्ट्रॉन्गर, एंड हाउ इमोशनली वी आर स्ट्रॉन्गर, दैट इज डायरेक्टली लिंक टू आर मेंटल मेंटल कैपेसिटी, कि हमने कैसे अपनी मेंटल कैपेसिटी को स्ट्रॉन्ग रखा है। हाउ अबाउट द अदर एस्पेक्ट्स? ओके, सो लेट्स डिस्कस द सोशल फर्स्ट। ओके, आई फील लाइक सोशल इज वेरी इंपॉर्टेंट, एवरी गर्ल्स लाइक्स टू हैव हैंग अराउंड विद समवन, we need a communication with someone, okay, we need to give time to people, take time from people, that is very very important. For example, Alex, agar hamari mental and emotional basket bahut full ho rahi hai, ji theek hai, it can be some people can't control, jaise ki meri kuch clients hain jo they are working into high stress environment, unka work nature aisa hai, some like one of for example deti hu, one of my client is working with a she's making projects for people, the kids who are into mental health, for example, sara din unhi ke saath rehna hai, theek hai, so that's a work nature that disturbs you a lot, theek hai, then it is very important we understand ki we need to communicate and let it out. जी. So we need I like to call it a cleansing process or detoxification, like jisme hame, it's very important hame detox hona chahiye, so we're going with our friends, we have a eating time, having a great food, hai na, to ye bahut zaruri hai, but again agar hum friends ke sath hang around kar rahe hain and we are again getting all that back, that it won't help. So the same negativity really, जो हमारे काम पे है वही अगर हमारे फ्रेंड्स भी दे रहे हैं तो उसका फायदा नहीं होगा ज्यादा, फायदा नहीं है, तो उसका बड़ा जरूरी है कि we need to create a good balance. So what kind of talk we are going to have, not feeling pressure. Social में Alex, एक जो चीज की सबसे बड़ी मिस्टेक हो जाती है आजकल जो बहुत कॉमन है, जिसके कारण मैंने देखा है मेरे काफी फ्रेंड्स को डील करना पड़ता है, दे फील लाइक आई नीड टू बी समवन, दे फॉरगेट टू बी myself, who I am. जैसे कि for example, Alex, I like, अगर मैं holidays में जाती हूँ, for example, I like to go holidays with a slippers and shorts and knickers. Comfortable for me, right? Maybe one of my friends, she loves to have holidays with a, you know, great line of clothes, or she wants to have good pictures. Yeah. Maybe she hire a photographer. So that's her, right? But sometimes what we हम मिस्टेक क्या करते हैं, वी लाइक टू बी समवन हेल्स जस्ट टू फील लाइक अदरवाइज आई विल मिसिंग आउट समथिंग, सो वो कहते हैं ना फियर ऑफ मिसिंग आउट, उसके कारण प्रॉब्लम, हाँ जी, उसके कारण प्रॉब्लम क्या होती है कि समटाइम्स हम किसी और के कुछ और बनने के चक्कर में हम वो सोशल गैदरिंग में भी स्ट्रेस लेने लग जाते हैं कि डू आई नीड टू हैंग अराउंड विद द फ्रेंड्स, आई एम प्रीटी श्योर यू मस्ट हैव No, definitely. I have a lot and lot of experience in this. मैं काफी कहते हैं ना फर्स्ट हैंड मैंने लोगों को देखा हुआ है ऐसे करते हुए, और काफी सारी बार मैंने ये भी देखा हुआ है कि कहीं पर लोग ट्रैवलिंग के लिए जब जाते हैं वो खुद के लिए नहीं जाते, ट्रैवलिंग इज अ समथिंग सॉर्ट ऑफ जो क्लींजिंग एक्सरसाइज होनी चाहिए जैसे आपने कहा आगे,
बट लोग क्या करते हैं, मैं बाहर क्यों जा रहा हूँ या क्यों जा रही हूँ, कि मुझे दोस्तों को दिखाना है, मुझे अपने सोशल मीडिया को दिखाना है, और कहीं ना कहीं सोशल पे मीडिया, और कहीं के सोशल मीडिया बिल्कुल सोशल नहीं है वो, सोशल मीडिया आई कॉल इट शो ऑफ मीडिया, सोशल मीडिया को जैसे हम कहते हैं फेसबुक, जैसे हम कहते हैं फेसबुक, एग्जैक्टली. लोग अपनी लाइफस्टाइल को कंप्लीटली भूलने जाते हैं, और वहीं पे कहीं बार जैसे जो बुजुर्गों ने कुछ कहावत बनाई थी, कौवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भूल गया, ये सिचुएशन में काफी मैं सोचता हूँ रिलेट कर सकते हैं हम लोग इस चीज को. और मैंने अभी कहीं आर्टिकल भी पढ़ रहा था जहाँ पे किसी साइकोलॉजिस्ट ने बताया कि बिकॉज ऑफ द सोशल मीडिया हमारी लाइफ में इतनी एंग्जाइटी आ चुकी है कि, और जेलसी एक बहुत बड़ा फैक्टर हो गया आजकल. पहले ये होता था हम लोग दूसरों को देख के खुश होते थे, अब ये रहता है ओ इसने ये ड्रेस ले ली, ओ इसने ये गाड़ी ले ली, तो एक अंदर से आई थिंक कहीं ना कहीं पे वो एंग्जाइटी, जेलसी और सारी चीजें इतनी असर करती है कि जहाँ पे हम लोग अपना माइंड फ्रेश करने जाया करते थे पहले सोशल मीडिया पे फ्रेंड्स के साथ कनेक्ट होने के लिए, अब वो नहीं रहा, वो वही नहीं रहा, वो वहां से ज्यादा स्ट्रेस आने लग गया. इनफैक्ट एरिक्स, इसी बात पे मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ, इसी बात पे लिंक करके. मैं बड़ी स्पिरिचुअल फैमिली के बैकग्राउंड से आई हूँ, ठीक है. तो आई रिमेम्बर आई वेंट टू अ पार्टी विद वन ऑफ माय वेरी क्लोज फ्रेंड, मैं उसके साथ एक पार्टी में गई. सो आई कम फ्रॉम मैं वेजिटेरियन एंड नॉन अल्कोहलिक हूँ, राइट. सो आई एम ओके विद दैट, ओके. तो मैं इसके साथ पार्टी में गई, तो इट वाज ग्रेट पार्टी, अच्छा चल रहा था. तो मैंने अपना लेमन लाइम बिटर, जो लेमन ड्रिंक ले लिया, राइट. एंड देन माय फ्रेंड शी इवन डोंट ड्रिंक, एंड देन शी हैज अ शैंपेन ग्लास इन हर हैंड्स. एंड मैंने उसको बोला अच्छा व्हेन डिड यू स्टार्ट, शी वाज लाइक नहीं मैं पीती नहीं हूँ, बट यू नो व्हाट आई हैव टू बी इन माय हैंड्स बिकॉज आई विल लुक बैकवर्ड. सो आई वाज लाइक ओके. So do you think I'm backward? She was like, no, I know tumhe fark nahi padta, but you know what, I have to be mingle around with other people. Peer pressure. So tab maine realize kiya ki kaise people forget to live and feel comfortable in their own skin. हमें दूसरों की स्किन ज्यादा अच्छी लगती है, दूसरों के हेयर ज्यादा अच्छे लगते हैं, दूसरों के ही ज्यादा ड्रेसेस अच्छी लगती हैं. Somehow we forget. इसका मतलब ये नहीं है जो गर्ल्स हु ड्रिंक दे आर बैड और नॉट ड्रिंक दे आर गुड और नॉट डोंट ड्रिंक दे आर गुड और हु ड्रिंक दे आर बैड. एक्जेक्टली, इट्स अ पर्सनल चॉइस, इट्स अ पर्सनल चॉइस. सो देयर इज नथिंग राइट एंड रॉन्ग इन दिस वर्ल्ड. इट्स ऑल अबाउट योर व्यू पॉइंट, योर परसेप्शन, हाउ यू सी थिंग्स. आई फील आई एम मॉडरिंग माय थॉट्स एंड आई डोंट नीड टू कैरी अ शैंपेन जस्ट टू शो यू नो व्हाट आई लुक कूल. ओके, सो आई एम ओके, आई एम कंफर्टेबल even with a glass of water in the parties, and I know ki I'm comfortable, I can breathe inside and I don't feel like backward. I have a gut to make a conversation with people who drink. Are you judging girls who drink or are you judging girls who don't drink? If it's in your mind, I think that's a backwardness. ना बिल्कुल 100% agree उसके साथ. जैसे काफी बार हमने सुना है कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग. That's right. तो वही चीज आ जाती है यहाँ पे. Yes. So social, again coming back to the point, social is very very important, but it has to be healthy. Okay. So you have to filter out the socialness that you are bringing in your life. Yes, social means you are living and feeling comfortable in your own body, in your own being. You don't want to be trying to be someone else. You shouldn't compare and shouldn't buy things according to someone else. Live the life and buy what makes you feel happy. Absolutely. So ये बड़ा important है. हाँ, ये मैंने काफी चीज शॉपिंग के दौरान भी देखी है. जैसे खासकर हम लोग डायरेक्ट फैक्ट्री आउटलेट्स जाते हैं या हाई पॉइंट शॉपिंग सेंटर में जाते हैं, चर्चस में जाते हैं, कहीं पे भी, तो मैं लोगों को ये देख लेते हुए देखा है, ये क्यों ले रहे हैं, अरे इस पे ब्रांड लगा है इसलिए. बट आर यू रियली फीलिंग कम्फर्टेबल इन दोज क्लोथिंग्स? तो कई बार लोग ये नहीं सोचते. जैसे मुझे पता है मेरे घर पे मेरी बीवी से मुझे काफी डांट पड़ती है कि मैं कुछ भी कपड़े उठा के पहन लेता हूँ. तो मैं उसको समझाता था मुझे जो कम्फर्टेबल लगता है मैं वो खरीदता हूँ, मैं कभी ब्रांड के पीछे नहीं जाता. Yes, yeah. I do buy branded stuff, but अगर मुझे comfortable लगता है मैं तो ही वो खरीदूंगा, वरना मैं वो नहीं खरीदूंगा. लेकिन कहीं बार क्या होता है, जैसे social media के चक्कर में या social circle में, जहाँ पे party circles में जाते हो, अपने friends जो आप company keep करते हो, उस चक्कर में कहीं देखा देखी में लोग, जैसे आपकी friend ने champagne का glass उठाया था, लोग बोलेंगे कि भाई हाँ मैंने branded चप्पलें ली है. क्यों? क्योंकि भाई मुझे अपने एक social appearance बना के रखना है. Right. मैं एक seminar में गई थी Arix. एंड कम्युनिटी सेमिनार में उसने बताया कि जो तो सोशल मीडिया में पार्टिसिपेट करते हैं जी, उनकी मेंटल हेल्थ में तो जरूर फर्क पड़ता है, उसका अमाउंट कम है.
पर जब पार्टिसिपेट नहीं करते और जो सिर्फ देखते हैं यू नो जस्ट सारा दिन देखते हैं, स्क्रॉल उनकी करते मेंटल रहना हेल्थ पे बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है, बिकॉज दे फील लाइक कि ओके एवरीबडी इज एंजॉयिंग इन द लाइफ, एवरीबडी इज कॉन्फिडेंट, एवरीबडी इज डूइंग समथिंग, यू नो बट आई एम हियर सिटिंग एट होम डूइंग नथिंग. तो आपको सो लगता है कि वी कहीं ना कहीं पे ये चीज ग्रेटिफिकेशन पे भी आ जाती है, यू आर नॉट ग्रेटिफाइड फॉर द थिंग्स दैट यू हैव इन योर लाइफ, और आप दूसरे को एब्सोल्युटली देख के ये सोचते रहते हो कि अरे उसके पास है, मेरे पास क्यों नहीं है. ओके लेट्स कम टू फ्रॉम दिस पॉइंट टू आवर नेक्स्ट नेक्स्ट वन व्हिच इज कॉल्ड स्पिरिचुअल हेल्थ. ओके स्पिरिचुअल हेल्थ मतलब ये नहीं होता कि हाउ रिलीजियस आर वी, इसका मतलब ये नहीं होता. स्पिरिचुअल हेल्थ इज ऑल अबाउट आवर आवर कोर, हाउ वी आर स्ट्रांग फ्रॉम इनसाइड, राइट? सो जी कोर. So, I jaise Alex, when I do consultations with my clients, the first exercise I give them to power of gratitude. So focus on the things what you have it, rather than focusing on the things we don't have it. बिल्कुल. Right? जहाँ पे हमारा focus जाता है, हमारा energy flow करता है. बिल्कुल. जहाँ पे हमारा energy flow करता है, वो चीजें हमें मिलती हैं. पर बिल्कुल. आजकल problem क्या है? हमारे पास अच्छे घर हैं, अच्छी गाड़ियाँ हैं by default. जी. अच्छे कपड़े हैं पहनने को, एंड हमारा फोकस ही नहीं वहां पे जाता. And we हमारा take फोकस those किस things for granted. सो ग्रांटेड, एंड हमारा फोकस किस पे जाता है? व्हाट आई डोंट हैव, आई डोंट हैव अ डायमंड रिंग, यू नो व्हाट, आई डोंट हैव अ मे बी आई डोंट हैव अ एनीथिंग, एरिक्स एनीथिंग, आई डोंट वांट टू जज एनीबॉडी. मे बी फॉर समवन इट कैन बी हाउस एज वेल. आई हैव अ थ्री बेडरूम हाउस, आई नीड टू हैव फाइव बेडरूम हाउस, और मे बी फॉर फाइव बेडरूम टू सेवन बेडरूम. सो समटाइम्स प्रॉब्लम क्या हो गया कि हम उन चीजों के पीछे ज्यादा भागते हैं जो नहीं है, और वो उसको टोटली थैंक यू कहना भूल जाते हैं जो है, जिसके कारण आजकल सबसे ज्यादा लोगों में यू नो सैडनेस भर गई है. अगर हम पावर ऑफ ग्रेटिट्यूड की एक्सरसाइज एवरी 2 मिनट मॉर्निंग में करें ना, जस्ट थिंक अबाउट टू थिंग्स, मैं नहीं कहती ज्यादा, दो चीजें, टू थिंग्स यू थिंक अबाउट एवरी मॉर्निंग विच यू फील सो थैंकफुल, इतना थैंकफुल कि आपकी आंखों से पानी आ जाए. मैं सिमिलर एक्सरसाइज फॉलो करता हूँ, बट आई डू विथ फाइव थिंग्स इन माय लाइफ दैट आई एम थैंकफुल फॉर. फर्स्ट थिंग, जैसे उठता हूँ, फर्स्ट फाइव थिंग्स दैट आई एम रियली हैप्पी अबाउट इन माय लाइफ, सिंपल चीज है कि पहले तो थैंक्स, मैं आई कैन ब्रीथ, आई हैव ऑल माय लिम्स. ओके, छोटी छोटी चीज है अपनी लाइफ में जो होती है, जिसको हम लाइक लिटरली ग्रांटेड ले लेते हैं. आपको आपने जब वो एक्सरसाइज करते हो एरिक्स, आपको एक अलग सी एनर्जी फील होती होगी. बिल्कुल बिल्कुल. ठीक है, ये स्पेशली एक्सरसाइज में उन लड़कियों को बोलती हूँ जो सुबह सुबह लो फील करती हैं, व्हेन दे गेट आउट फ्रॉम द बेड एंड दे फील लो. पावर ऑफ ग्रेटिट्यूड से जैसे आप उठते हो एंड व्हेन यू डू दिस एक्सरसाइज, सडनली आपकी एनर्जी लेवल यहाँ पे चला जाता है. यू फील लाइक स्टेट ऑफ माइंड इज लाइक हियर. एंड देन क्या होता है, अगर आपकी फॉर एग्जाम्पल इमोशनल हेल्थ अच्छी नहीं है और आपको किसी ने कहा यू नो वट यू नॉट लुकिंग वेरी नाइस, यू लुकिंग डल, तो आप यहाँ से यहाँ आ सकते हो पर यहाँ नहीं गिरोगे. पर अगर आपका स्टेट ऑफ द माइंड यहाँ पे है और अगर आपको किसी ने कहा यू नो व्हाट, यू नॉट लुकिंग नाइस, एंड देन आप यहीं गिर जाओगे. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, वेक अप विद अ गुड स्टेट ऑफ माइंड. बिल्कुल. व्हेन यू हैव अ गुड स्टेट ऑफ माइंड, द रेस्ट ऑफ द डे गोज रियली वेल. बिल्कुल. आई थिंक कहीं ना कहीं पे लोगों से मैंने काफी बार लोगों को सोच कहते हुए सुना हुआ है कि यार पॉजिटिव थिंकिंग से थोड़ी ना चीज होती है. 100% एग्री, पॉजिटिव थिंकिंग से आपकी लाइफ में कोई चेंज नहीं होता. जैसे शिव खेड़ा ने अपने सेमिनार में कहा था कि मैं कितना भी कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कितना भी पॉजिटिव हूँ, बट आई वुड नॉट बी एबल टू परफॉर्म अ ओपन हार्ट सर्जरी. ओके, सो पॉजिटिव एटीट्यूड विद पॉजिटिव एक्शंस, जो एक्शंस लोग नहीं लेते, तो कहीं ना कहीं पे ये होता है कि पॉजिटिव एटीट्यूड डज नॉट गारंटेड पॉजिटिव चेंजेस, बट पॉजिटिव एटीट्यूड विद पॉजिटिव एक्शंस कैन इंप्रूव जॉब को अचीव करने का चांसेस बढ़ जाते हैं उससे. यस, या दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू, दैट आई टोटली एग्री विद यू एरिक. बट व्हाट डू यू रेकन, इफ यू हैव टू समराइज इन वन लाइन टू कि आप सजेशन किसी को देना चाहो हाउ टू लिफ्ट अप योर स्पिरिचुअल हेल्थ, तो आप क्या कहोगे? जस्ट वन लाइन या टू लाइन्स के बारे में? आई वुड से ऐड 15 मिनट्स एवरी डे, स्टार्ट प्रैक्टिसिंग, बिकॉज़ स्पिरिचुअल हेल्थ ओनली कम विद प्रैक्टिस. Okay. You can't just get it by reading or listening only. It requires a constant practice. How I do it, I can just share with that. Maybe some your viewers can help with that. I start by my day with gratitude. Definitely, that's power of gratitude. I do it every morning. And then I do affirmations.
इन द मॉर्निंग. सो इवन माई किड्स टू द अफर्मेशन, जैसे जो कहते नहीं है कि जो आप मांगते हो आपकी लाइफ, योर वर्ड्स आर योर सीड्स. सो आपके थ्रो केयरफुली इन द ग्राउंड, ओके, यू डोंट वॉन्ट टू ग्रो समथिंग विच यू डोंट वॉन्ट इन द लाइफ. सो अगर मेरे बच्चों को इतना ऐसे वर्ड्स के लिए प्रैक्टिस करवाई है, अगर वो गिर भी जाते हैं फॉर एग्जाम्पल प्ले करते हुए, वो ऐसे नहीं बोलते मुझे चोट लगी, वो बोलते आई एम स्ट्रॉन्ग, आई एम स्ट्रॉन्ग, आई एम स्ट्रॉन्ग, आई एम स्ट्रॉन्ग. तो मैं उनको बड़ा केयरफुली उनके वर्ड्स को चूज करती हूँ. वो कहते नहीं कि आई डो नॉट वॉन्ट वॉर and I want peace. ये दोनों same चीजें हैं. But what words you choose it, that brings your destiny. I have dedicated time for my meditation, और जिसको मैं पाठ वगैरह करती हूँ दिन में एक बार. So my evening time is goes in that one. And before I put my kids on the bed, I always put them into shlok and stuff. तो उनको practice कराती हूँ कि उनको कुछ ना कुछ बोल के सोना होता है. तो it's just it's not like a ritual. It's not like जैसे हमारा ritual होता है. Morning में हमारा ritual क्या है कि उठ के चाय पीनी पीनी है. तो हमें पता भी नहीं होता, हमारा रिचुअल होता है ये कि हमें ब्रश करके चाय पीनी है, राइट? ऐसे आई थिंक क्रिएटिंग अ रिचुअल रियली हेल्प्स बिफोर बिफोर गो टू बेड अर्ली इन द मॉर्निंग. अगर एक रिचुअल बना ले, आई थिंक दैट विल गिव वुमेन अ गुड प्रैक्टिस टू स्पिरिचुअल हेल्थ. नहीं, ये चीज मैं कंप्लीटली एग्री करता हूँ. एक पर्टिकुलर टाइम होना चाहिए अपनी जो चीज आपको खुश रखे. नाउ कहीं पर लोग क्या करते हैं, मेडिटेशन को लोग अलग सेंस में लेते हैं. मेडिटेशन का ये नहीं मतलब होता कि आपको सिर्फ और सिर्फ अकेले कमरे में बैठ के आंखें बंद करने बैठना होता है. इट कैन बी एनीथिंग. एग्जैक्टली. जैसे मैं मेडिटेशन के लिए, जैसे मैं अपना बोलता हूँ मुझे क्रिकेट खेलने जाना होता है, तो मेरी वाइफ पूछती है कहाँ जा रहे हो, तो मैं बोलता हूँ मेडिटेशन के लिए. क्योंकि फॉर मी दैट्स अ मेडिटेशन प्लेइंग क्रिकेट. के जैसे जब मैं उस सर्कल के अंदर होता हूँ, मुझे उस सर्कल के बाहर की सारी चीजें मेरे लिए इट्स जैसे वो है ही नहीं दुनिया में, एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो हो जाता है. इट फ्रेशन यू अप, आपके एग्जैक्टली. और एक मजा आता है. और दूसरा, आई यूज्ड टू, अभी मैंने बिकॉज ऑफ कोविड में जिम नहीं जा पा रहा हूँ उसकी वजह से, वरना मैं बॉक्सिंग में बहुत इंटरेस्टेड हूँ. बॉक्सिंग हेल्प्स अ लॉट दो चीजों में, एक आपकी मेडिटेशन हो जाती है, और दूसरा जिसपे गुस्सा है, इमेजिन करो बैग वही और दो धड़ाधड़ मारो, सारी फ्रस्ट्रेशन भी निकल जाएगी. आपकी इसी बात से मुझे याद आ गया कि आपकी क्रिकेट की बात से आ गया कि हमारा नेक्स्ट जो है फिजिकल. सो फाइनेंशियल एंड फिजिकल, लेट्स टॉक अबाउट फाइनेंशियल फर्स्ट. आई फील लाइक गर्ल्स हु आर इंडिपेंडेंट फाइनेंशियली, दैट गर्ल्स समहाउ फील मोर कॉन्फिडेंट इन कंपैरिजन टू गर्ल्स हु आर डिपेंडेंट. बट इसमें भी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है. समटाइम्स गर्ल्स फील लाइक क्योंकि आई एम लुकिंग आफ्टर माई किड्स, दैट इज नॉट लाइक आई एम नॉट कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू समवन. Why we want to become independent? Independent का मतलब होता है addicts की, it gives you feeling of like you're contributing to something. But if you are a mother and you're looking after kids at home, you're already contributing for the biggest. बहुत tough job है बच्चे रखना. कर रहे हो. I understand. So that is like, it is totally, you deserve to take a break. Because sometimes, you know, मैं एक spiritual guru को सुन रही थी, Alex, वो उसने बड़ा अच्छा इसको cover किया है कि आजकल men's और women's में equality का सब चलता रहता है कि women's should be equal. कहते हैं why women's want to be equal? Women's are already superior. Already superior, exactly. वो बात तो 110% agree करता हूँ. And this is not just to earn brownie points for my mom and my wife, but overall, मैंने ये देखा है किसी भी condition में if you put a woman, she is 100% stronger than men. और इस चीज से कई बार लोग agree नहीं करते, but I don't care. ये मेरा perception है, ये मेरा मानना है, and I'm going to stick with it. Because अगर तुमको लगता है मैं गलत हूँ, fine. एक हफ्ते के लिए अपने घर के सारे काम करो, job करो, बच्चे संभालो, और फिर मुझसे बात करो. Yeah, if you have to pay for this first someone, exactly. Then you will and imagine learn how much you need. Exactly. Multiply by that weeks by the lifetime that you have in front of you. that's crazy. True. Yeah, but in terms of talking about women's financial health, why I really talk about it when I say that, if when women go out and get that penny in the hands and earn it, she feels sense of contribution, right? If she can do it, right? But if she already looking after kids and raising them well, she's already contributing. It just, it always feels great. And then last is Eric's physical health. When you are mentally, emotionally, spiritually, socially, financially, you're actually looking after yourself, then you start loving yourself. बिल्कुल. Right? फिर आपको अपने आप से प्यार होता है. जब मैं कभी कभी consultations करती हूँ तो मैं उनको पूछती हूँ कि आपको जो मैंने last week बताया था looking after yourself for supplements or something, did you do it? अगर वो मुझे कहते हैं मुझे याद नहीं रहा, it means I need to go to the root. Why she forgets?
ऐसा तो नहीं था किसी को अपनी हेल्थ का ध्यान रखने का शौक ना हो, ऐसा नहीं होता. इट इज लाइक समटाइम्स वी गिव प्रायोरिटी टू सम अदर थिंग्स मोर देन अस. सो सेल्फ लव एंड सेल्फ एक्सेप्टेंस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो एवरी वुमन शुड हैव हेल्थ गोल्स, ब्यूटी गोल्स, पर्पस ऑफ लाइफ, फिजिकल हेल्थ. इट कैन बी एनीथिंग दैट, लाइक आपने कहा आपको क्रिकेट खेलना अच्छा लगता है. सो एनीथिंग एनीथिंग when we start loving ourselves, we like to do what we really like to do it, not Absolutely. What other likes to do it. Exactly. नहीं नहीं, ये self love की जो आपने बात की तो मैं उसमें तो बहुत strong advocate हूँ इस चीज़ का. अगर बंदा okay. अगर कोई बंदा या बंदी अगर खुद से प्यार नहीं करता तो how can you expect कि लोग आपसे प्यार करेंगे? If you are not accepting yourself as what you are and how you are, तो लोगों से ये expect मत करो कि लोग मुझे accept करेंगे. Yes, yes, that's true. That's true. Mindset should be, I need to be healthy. Exactly. Okay, I need to be healthy. Healthy mentally, emotionally, physically, healthy. Healthy word should be. Exactly. And yeah. also, what we, जो हमने discuss किया, financials को लेके. Now, इस case में मैं ये बोलना चाहूँगा, it's not only on women, के सिर्फ एक लड़की या किसी lady की जिम्मेदारी नहीं होती, financial freedom. उसके family की बहुत बड़ी responsibility होती है यहाँ पे. और यही रिस्पॉन्सिबिलिटी एक हस्बैंड, एक ब्रदर, एक फादर की होनी चाहिए टुवर्ड्स द डॉटर, टुवर्ड्स द सिस्टर्स, टुवर्ड्स द स्पाउसेस, कि आप उनको एक फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए आगे पुश करो, या फिर यू मेक श्योर दैट दे आर कंफर्टेबल इन हाउ दे आर, हाउ दे लुक. अगर घर पे आते आप बोलोगे अपनी वाइफ को, कंपेयर करोगे यार उसकी बीवी देख कितनी सुंदर है, तू कैसी रहती है, ये नहीं. आप ही के पॉइंट से मैं इसका दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू बताती हूँ कि मेंस ओनली कैन हेल्प दोज वुमेन्स, द वुमेन्स हु स्टूड अप एंड स्पीक अबाउट इट. बिल्कुल. ठीक है, अगर आप खुद ही एक्सेप्ट कर लोगे देन इवन हु विल फाइट इट फॉर यू. बिल्कुल बिल्कुल सही कहा. सो दिस इज अ मैसेज टू ऑल द वुमेन, इफ यू रियली वांट योर मेन और योर ब्रदर्स टू फाइट विद यू, स्टैंड अलोंग विद देम. यू नीड टू स्टेप, वी विल लिंक बैक टू देयर मेंटल टफनेस, इमोशनल टफनेस. अगर आप खुद ही बात बात पे इमोशनल हो रहे हो, इट मींस वी नीड टू बिल्ड अप मोर कैपेसिटी सो दैट वी कैन फाइट मोर. बिल्कुल. और पीयर प्रेशर में बिल्कुल नहीं आना है. अगर हमारा एसोसिएशन अच्छा है जी, सो एसोसिएशन इम्पैक्ट्स अ बिग रोल. आप किसकी इन्फ्लुएंस में रहते हो? वो कहते हैं कि यू बिकम द फाइव फ्रेंड्स यू हैंग अराउंड, योर बैंक बैलेंस बिकम द फाइव फ्रेंड्स यू हैंग अराउंड. सो अगर आपके, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव, दिस इज अ रियलिटी चेक, आपके फोन में पांच फ्रेंड्स कौन से हैं जिनसे आप फ्रिक्वेंटली बात करते हो, आपका माइंडसेट वैसा बन जाता है. अगर आपको लग रहा है आपका माइंडसेट, आपकी इमोशनल हेल्थ अच्छी नहीं है, आई थिंक दिस इज अ टाइम टू चेंज दैट. मे बी डोंट बी रूड विद देम, बट आई थिंक दिस इज अ टाइम यू टेक एक्शन. यू नो वट, आई नीड टू इन्वेस्ट इन गुड बुक्स, आई नीड टू इन्वेस्ट इन गुड पॉडकास्ट, आई नीड टू इन्वेस्ट इन द गुड इन एसोसिएशन. मे बी hang around with our friends which uplift you, encourage exactly. you, and थोड़ा सा कम कर दो who demotivate you. Exactly. उनके साथ ज्यादा करो जो आपको जज नहीं करते, उनके साथ कम करो जो गॉसिप करते हैं. सो उससे क्या होगा, सडनली आपका मेंटल हेल्थ और इमोशनल हेल्थ अच्छा हो जाएगा. इट्स ईजी टू से, मैं आपको बोल रही हूँ हम बात कर रहे हैं तो बहुत ईजी है, पर एक्चुअल में प्रैक्टिस करने के लिए sometimes you need help. Absolutely, absolutely. और जैसे आपने कहा कि five friends के आपने जो बात की, मैं उस पे आ रहा था कि जिससे आप खुल के बात कर सको, जो आपको जज ना करे, ना कि किसी की चुगली करना. क्योंकि इससे मुझे एक बड़ा लाइक एक बहुत पुरानी बात याद आ कि किसी ने कही थी कि एक कहीं पर रेस्टोरेंट में या कहीं पर किटी पार्टी चल रही थी, और हमेशा वो लोग जब भी हफ्ते में या महीने में एक बार मिलते थे तो बहुत जोरों शोरों से उनकी बातें होती थी. बट वन देयर वाज टाइम के एक बार उनकी मीटिंग किटी पार्टी चल रही थी और कोई भी बात नहीं कर रहा था, तो किसी बंदे ने जाके पूछा कि आप नॉर्मली इतना शोर करते हैं, इतनी बातें करते हैं, आज कोई बातें क्यों नहीं कर रहा? तो उसने, किसी एक लेडी ने उसमें से मुड़ के कहा कि नहीं आज सारी की सारी प्रेजेंट है, इसलिए. आज सारी की सारी क्या? आज सारी की सारी लेडीज प्रेजेंट है. तो चुगली करने का मौका बिल्कुल नहीं मिल रहा आज. ओह माय गॉडनेस. तो यही बात है. एंड जीना जी, जाते जाते व्हाट वुड बी योर मैसेज टू ऑल द लेडीज एंड द गर्ल्स आउट देयर? माय मैसेज टू देम इज get if you need a help, see in terms of any fee and anything we have talked about Eric so far, agar kis is cheez mein aapko lagta hai ki aapko help chahiye, please take help. Isme koi sharam wali baat nahi hai Eric. No, definitely. To jaise I'll again say ki kaise kis tarah ki help available hai. You can go to the GP, aap GP se baat kar sakte ho, and there is a therapist, psychiatrist, psychologist available hain.
आई रन कंसल्टेंसी फॉर एग्जाम्पल एरिक्स, अगर मैं हेल्थ कंसल्टेशन भी कर रही हूँ या ब्यूटी कंसल्टेशन भी कर रही हूँ, आई स्टार्ट विद अ मेंटल हेल्थ कंसल्टेशन फर्स्ट, देन आई लिंक टू ब्यूटी एंड हेल्थ. बिल्कुल सो वट एवर यू फील कंफर्टेबल यू नीड टू स्पीक अबाउट इट, एंड आपको उसके लिए बोलना पड़ा. रिसेंटली डे निकल के आता है, आर यू ओके? सो आर यू ओके, अगर हम आपको आपको पूछ रहे हैं आर यू ओके, यू नीड टू से दैट बैक टू यू. इफ यू आर ओके, इफ यू नॉट ओके, यू हैव टू कम्युनिकेट दैट बैक. ओके, अदरवाइज वेरी हार्ड. एंड अगर, और मैंने देखा है एरिक्स कि लोग स्ट्रेंजर्स के साथ ज्यादा फील करते हैं, कंफर्टेबल फील करते हैं समटाइम्स, विच इज ओके. आप बिलीव नहीं करोगे एरिक्स, स्पेशली सम वुमेन्स फ्रॉम आर कल्चर, दे डोंट लाइक टू गो विद देम. उनको लगता है कि पता नहीं कितना लिंक होगा, मेरे बारे में पता लग जाएगा. सो आई हैव सो मेनी क्लाइंट्स इन माई हिस्ट्री जिनका सारा कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंशियल है. आई डोंट रिवील अबाउट देम, आई जस्ट से क्लाइंट, राइट? आई डोंट टॉक अबाउट देम. सो यू नो व्हाट, जस्ट टेक हेल्प जहां पे आपको कंफर्टेबल लगता है. एंड देन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट वी एम्पावर देम एज वेल. आई प्रोवाइड ब्यूटी एंड हेल्थ कंसल्टेशंस इन टर्म्स ऑफ गुड स्किन, गुड हेल्थ, हेयर हेल्थ, बॉडी हेल्थ, जनरल हेल्थ. Second is I also have a B2B model business link. So I help girls, either they are already into beauty industry, I empower them so that they can upgrade their skills and become a good skin and health educator. Uske liye mere paas proper Erics platform hai jahan pe unko seekhne ko milta hai, certifications milti hain. Or girls who don't have any beauty background but they want to become something in the life because of the health reason, because they want to work from home, or they because of a small kids, then we have a special platform for them as well. With that, thank you so much, Erics, for inviting thank you so much, me. Jinyaji. You're doing an amazing job. Thank you so much. And those who want to contact Zinia, the link will be in the description. Feel free to contact her. And she's always been helpful. I've known her for a really long time. बस इतना ही अभी के लिए. तो बी सेफ, बी केयरफुल, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. बाय एवरीवन. थैंक यू सो मच. बाय जिनिया. थैंक यू सो मच.